हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे नोवा वाटर हीटर 2000 वॉट शॉक प्रूफ इमर्शन रॉड के बारे में। इसमें है रैपिड हीटिंग कॉइल टेक्नोलॉजी जो आपके पानी को जल्दी और आसानी से गर्म कर देता है। यह शॉक प्रूफ है, यानी सुरक्षा का पूरा ध्यान रखा गया है। रॉड का कॉपर और निकल प्लेटिंग इसे ज्यादा ड्यूरेबल बनाता है और एक्स्ट्रा लॉन्ग वायर आपको हर जगह आसानी से पहुंचने की सुविधा देती है। यह ISI सर्टिफाइड है और आपको मिलता है 1 साल की रिप्लेसमेंट वारंटी। पूरा भरोसा। तो नोवा वाटर हीटर से अपने हीटिंग को अपग्रेड करें और ऐसे और रिव्यूज के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब फॉर मोर।